चलो दोस्तों देखते हैं इस गाड़ियों में से कौन सी गाड़ी पानी में गिरती है। दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना है। दोस्तों मुझे लगता है दोस्तों ये वाली गाड़ी पानी में गिरेगी, तो उससे पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। ये तो सही में पानी में गिर गई दोस्तों।